तो गाइस हम यहाँ से हांदावाड़ा रोड पकड़ चुके हैं और भयंकर स्पीड में देख सकते। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम लोग जा रहे हैं हांदावाड़ा। ये बारसूर से कटते हैं यहाँ से, ये है रास्ता। यहाँ इधर हांदावाड़ा जाने का रास्ता इधर कटते हैं, तो अटल चौक से जा रहे हैं इधर अंदर साइड। देख सकते हो इधर। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब मस्त होंगे। अब हम इधर से जाते हैं, पूरा फुल वीडियो बनाऊंगा वहाँ पहुँचते तक का। और यहाँ बारसूर तक का तो वीडियो बना लिया हूँ, आप नहीं देखे हो तो देख लेना। तो 7 धार वाला करके है। तो चलिए फिर हम जाते हैं आज हांदावाड़ा। तो गाइस ये रास्ता है अटल चौक से कट के इधर साइड। ये है ये गणेश मंदिर ना, यहाँ का फेमस मंदिर है गाइस। ये मॉडल हाट बाजार गाइस कितना शानदार है। ये देखिए, इधर से जाएंगे हम लोग आगे। दूर वाले हैं शायद। बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस। तो वीडियो में बने रहिए। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो भाई, अभी से कमेंट मारो भाई। गलती से पुलिया में मत क्या घुस जाना, तो भटक जाओगे। आगे जाना है, आगे वाला पुलिया। उसका बहुत ही खराब है। 2 लोग एक बाइक में 2 लोग के लिए ठीक है, लेकिन तीसरा नहीं बैठ सकते। रिस्क है, वो तो आ सकता है भाई ये रोड में, लेकिन एक बाइक में 2 लोग के लायक रोड है अंदर आने के लिए। ये है हांदावाड़ा जाने से ये दुकान में ले सकते हो गाइस, आगे दुकान नहीं है।
इसके आगे दुकान इतनी है, तो आप यहाँ रुक के ले सकते हो सामान वगैरह। हम लोग भी कुछ कुछ ले लेते हैं। तो गाइस हम सामान ले लिए हैं, यहाँ से हांदावाड़ा जाएंगे। आप लोग को सामान लेना है तो हांदावाड़ा जाने वाला लास्ट दुकान यही है, आगे दुकान नहीं है। अच्छा, यहाँ से आगे का सफर दोस्तों दिल थाम के बैठी है। सातदार में जो पुलिया है उससे बड़ा पुलिया है इधर, आप लोग को दिखाता हूँ। ये गाइस यहाँ से पुलिया शुरू है, बहुत ही बड़ा, बहुत ही शानदार। सब लोग बाजार जा रहे हैं गाइस, आज कहीं बाजार है शायद, और हवा खरीदी चल रहा है। आगे मिट्टी रोड है गाइस, देख सकते हो। हम पेड़मा वाला रास्ता में घुसे हैं, इधर से भी हांदावाड़ा जा सकते हैं, और सीधा रोड है उधर से भी जा सकते हैं। हम लोग इधर से घुसे हैं।
हांदावाड़ा जाने का रोड गाइस। ये है नदी, यहाँ हमारे सर का गाड़ी भी डूब गया था बोलते हैं। अच्छा, हमको सिखा दिया। ये भाई देसी पुलिया देख सकते हो, माड़ का पूरा लकड़ियों के जुगाड़ से बना है, बुजुर्ग रख के बनाए हैं। बहुत गड्ढा रहता होगा ना? अरे कमर तक पड़ गया था। बहुत ही ज़्यादा गड्ढा रहता है दोस्तों यहाँ पे, कमर भर पानी जाता है। गाड़ी को कंधों पे उठा के पार किया जाता था, लेकिन अभी देसी पुलिया बना है। ये और एक नदी है, उसका दूसरा भाग ये यहाँ थोड़ा कम है पानी। ओ गड्ढे हैं, वाह क्या शानदार व्यू है गाइस, देख सकते हो आप। बादलों को देखो, लहरों को देखो, पेड़ों को देखो गाइस। हम यहाँ से हांदावाड़ा रोड पकड़ चुके हैं, खतरनाक वाला और भयंकर स्पीड में, देख सकते हो भाई। और यहाँ से जा रहे हैं, देखो गाइस, रास्ता सिर्फ ठंडा और गर्मी के लिए ठीक है, बरसात में तो नहीं बोल सकते। पूरा मिट्टी मुरुम का रोड है गाइस। ये रोड ही नहीं है गाइस, अंदर से जा रहे हैं, देख सकते हो। Taking shots at the enemy, I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic groove up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a few some. जा रहे हैं, इधर का व्यू देखो गाइस। Everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as तो गाइस आप लोग आने से यहाँ रुक सकते हो, यहाँ वो भी अधीक्षक के परमिशन के कारण यहाँ देख सकते हो। यहाँ बिना अनुमति के प्रवेश ना करें बोल के पहले से बोर्ड टांग दिए हैं। हम लोग जा रहे हैं अंदर, देखते हैं, चलो घुसते हैं फिर यहाँ पे। तो गाइस यहाँ के सर एकदम बहुत ही मस्त हैं, आप लोग आने से मिल लेना एक बार।